राम राम सारे भाइयों ने। भाई मैं हूँ थारा दोस्त, थारा भाई बिट्टू मेहवाल, और अपने चैनल में आपका स्वागत है। और मैं आज रोहतक के लघु चिड़ियाघर है वहाँ की वीडियो आपको दिखाऊंगा। और देखना यहाँ पर कौन कौन से जानवर हैं, पशु पक्षी हैं, जो भी है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं दिखाऊंगा। शुरू से लेकर अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें और पसंद आए तो कृपया करके लाइक और जो भाई इस चैनल पर नया आया है, ये वीडियो पहली बार देख रहा है हमारे चैनल की, तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। आउल, उल्लू,
भाई से कुछ भी रहा क्या ढकल मैं छोटा था जो घूमना आ रहा मेरे मामा बुला ले ले जाए जब तक गट्टा करता है उसको ले एक तो मेरे मामा के लाया एक मामा अपने सारे कराए एक बार अभी तो अपने घर का जाओ मेरे मामा शेर भी चलाऊंगा ना शेर दो है आजा और दूर की जाओ मगर मत कुछ देखना मगर मत कुछ देखना नाम को जाओ आजा खुल के देखो तो तेरा इसको अंदर के ज्यादा वो नहीं कर बहुत सॉफ्ट है ना और आराम से कुछ जैसा गर्मी लग रही है बेचारा बार लंगूर बिठा रखा है इसका उसने ठीक है मेरे भाई आने का ये भाइयों आवा खुदा की ठीक है चल लग दे चल तो नहीं पूरे का यार खाने में क्या गया मेरे क्या अच्छा छोड़ जाना इसका भाई देने की कोशिश ना करो भाई आ जाएगी मैं तो कर देना खाऊंगा आज्ञा देखो 5 बजे का है चिड़िया के ऊपर बैठ गया साइड में खड़े हो जाएगी साइड में हो रही